इंजन स्टार्टर वाहन के स्टार्टिंग सिस्टम का एक महत्वपूर्ण उपकरण है। इसका कार्य इंजन को प्रारंभिक घुमाव क्रैंकिंग देना होता है ताकि पिस्टन चल सके और दहन प्रक्रिया शुरू हो जाए। स्टार्टर आमतौर पर एक डीसी इलेक्ट्रिक मोटर होता है जो बैटरी से विद्युत शक्ति लेकर काम करता है। जब चालक स्टार्ट स्विच या इग्निशन की घुमाता है तो स्टार्टर मोटर क्रैंकशाफ्ट को घुमाता है। जैसे ही इंजन स्वयं शक्ति उत्पन्न करने लगता है, स्टार्टर का कार्य समाप्त हो जाता है। बिना स्टार्टर के इंजन को चालू करना बहुत कठिन होता है। यह आधुनिक वाहनों में आवश्यक उपकरण है। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें।